अस्सलाम वालेकुम। हाय व्यूवर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं आसिफ अदनान। ये आज मैं आप लोगों के लिए डेल्टा लेन सिरप लेके आया हूं। ये बहुत ही अच्छा सिरप है। बलगमी खांसी और खुश्क खांसी के लिए बहुत ही मुफीद। ये 2-2 चम्मच आपने लेने हैं एक दिन में 3 टाइम। 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर को, 2 शाम को। तो इंशाल्लाह जितनी भी बलगमी खांसी है ये आपकी 2 दिन में ख़त्म हो जाएगी। बहुत ही अच्छा सिरप है ये मैं आपको दिखा दूं। ये देखें, इस पे जो मालूमात लिखी हुई है आप पढ़ सकते हैं। ये देख सकते हैं।